उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, तुम्हारा स्मार्टनेस और तुम्हारा ग्रूमिंग हाँ अच्छा हो तो बस सब ठीक। सीधा हम नहीं करना। हमारा जो फेस है ना इसमें स्ट्रेट या ये जो होता है क्रीपर ये वाला कैमरा को पूरा देखिए, अरे भाई इधर को देखिए। आई तो तभी कैमरा में देख लिया। आपका बाल मोटा है। मेरा बाल तो बहुत ज़्यादा पतला है। मेरा नहीं है पतला। तेरा बाल भी बाल कटिंग करने का नहीं, आपको कटिंग करने नहीं आता? उसमें आगे का बाल को काट दो। नीलू का आगे का बाल को क्या बार नहीं पता क्या बाल वो बिजोय को ना बाल काटने आता है, सब लड़कियों का बाल काटता है स्टार्टिंग में। मैं कभी भी काट दूँ, मेरे को बार नहीं देखूँगा। मैं खुद काट देती हूँ। मैं हम लोगों का बाल ना ललिता को और मेरा दोनों का कटिंग करवा दिए हैं। सामने का बाल ये जितना पॉप भर रही है सब कटा हुआ है। भाग्य से डरी, कुछ नहीं होता है। ये नीलू मैडम अपना बाल स्ट्रेट करवा रही है। स्ट्रेट नहीं कर रहा है, क्या कर रहे हैं? क्रीम्पर कर रहा है, क्रीम्पिंग कर रहा है। क्रीम्पिंग। ये एकदम प्रोफेशनल, मतलब ये जो ड्रेस है ये मुझे बहुत पसंद है, क्योंकि ये ना पूरा कॉर्पोरेट लुक होता है। कॉर्पोरेट में जो लड़के लोग काम करते हैं, फिटनेस नहीं है इसका थोड़ा सा, नहीं तो अच्छी दिखती और ड्रेस पहनती है एकदम पूरा। अरे ये पूरा फिटिंग बनाई थी, अभी लूज हो गया रे, समझी? मेरा ड्रेस कितना लूज हो गया। चाहो तो बस सब ठीक। ये पहन के लेकिन एकदम गिल्टी फील होता है मेरे को, तो कभी नहीं पहनती थी ये। बड़ा अजीब ये वाला। दिखता है। हाँ तो इससे ब्लैक बना दो। ये तो यहाँ पे दिए हैं ज़बरदस्ती पहनने के लिए। अच्छा अच्छा। जब हम पहले करते थे वहाँ पे जो कॉलर वाला दिए थे बहुत अच्छा लगता था, एकदम प्रोफेशनल लगता था, देख करके अच्छा दिखता था। ललिता भी बोलेगी मेरा नहीं करवा दिए, उसको वही बोल रही थी मैं मैडम के पास जाऊँगी करवाऊँगी करवाऊँगी कर रही थी। हाँ गायब हो गए लोग, बोलेगी अभी तुम लोग तो मैनेज कर मैम का दुकान रेस्टोरेंट काम करने। हाँ 3 महीना रायपुर में रहूँगी, आप लोगों का ओपनिंग हो जाएगा तो बुला लेना जरूर। ठीक ना। हाँ आ जाएगी। अरे अभी बंद करो यार। ये बंद कर, मेरे को पूरा दिखा। ले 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 क्या की है। जल गया क्या मैम? नहीं रहता है, वैसे धुआं निकलता है बस। आग लगाने के बाद में नहीं मेरा बल पतला है, जल जाएगा बोला। कुछ नहीं है, कुछ नहीं है। इससे मैं दूसरा काम करता हूँ, ब्रांड हाँ है पतला है। हाँ पतला तो वैसे ही है, अब करते तो फिर बना
हम दोनों जीएम मैम के पास आए थे, हम दोनों अब नीचे जा रहे हैं रेस्टोरेंट में। अभी लिफ्ट में उतरेंगे। लिफ्ट में उतरेंगे। ग्राउंड फ्लोर। हम लोग को मैम खाने के लिए थी, उसको पकड़ के लेके जा रहे हैं। ये दवाई की नहीं दवाई। हाँ दवाई थी। ये हमारे मिस्टर राज फोन किए थे, लेकिन हम उठा नहीं पाए, हमको पता नहीं चला, इसलिए कॉल कर रहे थे, जो अभी बिजी है। अच्छा कहाँ जा रहे लिफ्ट कितना दूर में है? एक फर्स्ट फ्लोर में। किसको सेकंड किसको खाना है? मैम दिए हमारे लिए, ये नाश्ता दिए थे जो हम हमें लेके खाना जा है। रहे हैं, हम नीचे खाएंगे। लिफ्ट का वेट कर रहे हैं, लिफ्ट अभी आ नहीं रहा है, इसीलिए यहाँ खड़े हैं। आया। लिफ्ट आ गया, अब हम अंदर से हम ग्राउंड फ्लोर। ग्राउंड फ्लोर। ये मैं खा लूँ चिप्स आलू का। ये आलू भुजिया है जो मैम लेके आए थे विशाल गारमेंट से। ये वाला बनाते हैं ना यहाँ पे, किचन वाला। ना लिफ्ट से अभी उतर रहे हैं हम लोग। फर्स्ट फ्लोर, फर्स्ट फ्लोर है, ग्राउंड फ्लोर आ गया। फर्स्ट फ्लोर है। अच्छा तो मेरा ट्रेन वो उसको नहीं दिखा रहे हैं। किसको खाना है चिप्स तो आ सकते हैं और खा सकते हैं हमारे साथ आलू भुजिया। यस हम खाएंगे तेरे साथ आलू भुजिया। ग्राउंड फ्लोर आ गए हम दोनों अब नीचे आ चुके हैं, हम जा रहे हैं रेस्टोरेंट में। यहाँ कोई नहीं है, हम दोनों जा रहे हैं, सब खाली पड़ा है, सब वीराना है, कोई नहीं दिख रहे हैं इधर। चल डबल लगा है क्या?